हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। और बहुत दिन के बाद मैंने फिर से नई वीडियो बनाई है। तो आज मैं आपके लिए लाया हूँ एप्पल का मैजिक माउस, जो कि अभी नया आया है। और उसके साथ जो केबल आता है वो अनब्रेकेबल है। तो देखते हैं कि कैसी क्वालिटी आई है ये नई। तो इसको मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूँ। और ये मुझे कुछ पड़ा था 7,500 का। मैंने सूरत में सभी एप्पल स्टोर में पूछा था, लेकिन कहीं पे स्टॉक नहीं था, तो मैंने ऑनलाइन मंगवा लिया है। देखिए, और अमेज़ोन पे भी ये 7,500 का ही पड़ा है। इसमें कुछ डिस्काउंट नहीं मिला है मुझे। देखिए, के प्राइस 7,500 और वही प्राइस में दिया है। कुछ भी डिस्काउंट वगैरह कुछ नहीं है, एकदम नया है 2022 का। और एप्पल ने केबल क्वालिटी में बहुत ही सुधार कर दिया है, जो कि ऐसा केबल वो किसी में भी नहीं दे रहे। नहीं आईफोन में दे रहे हैं, नहीं किसी में, आईपैड में भी नहीं। मेरे पास कुछ है नहीं, तो ये चाबी से खोल रहा हूँ। चाबी से भी नहीं खुल रहा। बहुत ही अच्छा पैकिंग आ रहा है। खुल गया। चलो, फाइनली पन्नी निकल गई। और एप्पल की क्वालिटी तो सब जानते ही है कैसी आती है। बहुत ही अच्छी क्वालिटी आ रही है। और चलिए देखते हैं क्या क्या आता है अंदर। और बहुत ही सॉफ्ट ओपनिंग है इसकी बॉक्स की। एप्पल की यही चीज़ अच्छी लगती है। चलिए, ओपन हो गया है। मैजिक माउस, एप्पल की ब्रांडिंग है, एप्पल का लोगो दिया हुआ है। यहाँ से चार्जिंग होता है माउस। हर जगह पे ब्रांडिंग की हुई है। साथ में क्या क्या है देखते हैं। कुछ मैनुअल है। और ये देखिए, ये है इसका केबल। टाइप सी टू लाइटनिंग केबल है, जो कि फ़ोन में भी चलेगा। और इसकी क्वालिटी देखिए, एकदम हेवी क्वालिटी दी हुई है। और ये ब्रेक भी नहीं होगा, ब्रेकलेस वायर है। और ये क्वालिटी का वायर एप्पल किसी में भी नहीं दे रहा, तो मुझे ये भी बहुत अच्छा लगा। और ये मैं कनेक्ट करने वाला हूँ मेरे विंडोज़ पीसी में, क्योंकि अभी मैक तो मेरे पास है नहीं। तो मैं इसको पीसी में कनेक्ट करूँगा। चलिए, तो देखते हैं पीसी में कैसे कनेक्ट होगा माउस, मैजिक माउस। चलिए, पहले तो
हूँ। मुझे ये ऑन करना पड़ेगा। ये मैंने ऑन कर दिया है। अब मैं जा रहा हूँ ब्लूटूथ की सेटिंग, शो ब्लूटूथ डिवाइस ऑन है और इसमें मुझे ऐड करना पड़ेगा ब्लूटूथ। इसमें अब माउस का नाम आएगा, देखिए मैजिक माउस आ गया। इसको क्लिक करके कनेक्टिंग कर रहा हूँ, हो गया कनेक्ट। देखिए बहुत ही आसान है कनेक्ट करने में। अभी वर्क नहीं कर रहा, मुझे थोड़ा देखना पड़ेगा कि कैसे वर्क करता है माउस। मैं एक बार मैकबुक में लगा के देख लूँगा। तो चलिए फ्रेंड्स, को कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट में बताइए, और अच्छा लगा तो वीडियो लाइक करें, शेयर करें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और सपोर्ट भी करें। थैंक यू।